بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم. میری محترم ماں اور بہنوں, آج مجھے مفتی صاحب کا حکم ہوا ہے کہ میں آپ کے سامنے چند باتیں عرض کروں جس کو میں اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں, اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں. اللہ رب العزت نے جہاں مسلمان عورتوں پر بہت ساری ذمہ داریاں ڈالی ہیں, چار ذمہ داری ایسی ہے جس کو خصوصی طور پر ذکر کیا جائے. پہلی ذمہ داری اللہ اور اس کے رسول کی ذمہ داری ہے. دوسری ذمہ داری عورت پر شوہر کی ذمہ داری ہے. تیسری ذمہ داری بچوں کی ذمہ داری ہے, اور چوتھی ذمہ داری معاشرے کی ذمہ داری ہے. اللہ اور اس کے رسول کی کیا ذمہ داری ہے؟ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کا ہمیں حکم دیا ان کاموں کو ہمیں کرنا ہے, اور جن کاموں سے منع کیا ان کاموں سے رکنا ہے. یعنی کہ دن بھر میں پانچ وقتوں کی نماز ہمیں پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے. پہلے اذان ہو جائے تو ہم پہلے نماز پڑھیں, بعد میں اپنے گھر کے کاموں کو کریں, کیونکہ پہلی ذمہ داری ہمارے اوپر اللہ کی ہے. ہمیں روٹی پکانی ہے, اس کے لیے ہم آٹا گوندھ چکے ہیں. مؤذن نے اذان لگا دی, اللہ اکبر اللہ اکبر. اب ہم اپنے آٹے کو چھوڑ کر, اپنے توے کو چھوڑ کر, اپنے چولہے کو چھوڑ کر کھڑے ہو جائیں کہ پہلے میں اللہ کی بندی ہوں, پہلے میں اللہ کی غلام ہوں, بعد میں اپنے گھر کی ذمہ داریوں کو نبھانے والی ہوں. پہلے میں نماز پڑھوں گی, بعد میں روٹی پکاؤں گی. پہلے میں نماز پڑھوں گی, بعد میں گھر کو صاف کروں گی. پہلے میں نماز پڑھوں گی, بعد میں گھر کے کام کو کروں گی. یہ اللہ کی ذمہ داری ہے ہمارے اوپر. اللہ نے ہم پر یہ ذمہ داری عائد کی ہے کہ ہم اللہ کے حکموں کی پابندی کریں. اسی طرح ہمارے بزرگان دین, ہمارے اسلاف کتابوں میں ذکر فرماتے ہیں کہ عورت کو اگر کوئی عذر پیش آ جائے, شریعت کا عذر جس میں وہ نماز نہ پڑھ سکتی ہو, اس وقت بھی یعنی کہ ان ایام میں بھی وہ عورت جو ہے مصلی بچھا کر مصلی پر بیٹھے تاکہ اس کی نماز کی عادت نہ ختم ہو جائے. یعنی اپنی عادت کو باقی رکھنے کے لیے وہ عورت اذان ہونے کے بعد مصلی بچھا کر پہلے مصلی پر بیٹھے, بعد میں اپنے کام کاج کرے. اگر وہ نماز نہیں پڑھ سکتی ہے تو کوئی بات نہیں, لیکن عادت نہ ختم ہو جائے اس کی وجہ سے مصلی پر بیٹھا کرے. کیونکہ پاک ہونے کے بعد اگر عادت نہ ہوگی تو نماز کا پڑھنا دشوار ہوگا, چونکہ عادت ختم ہو جائے گی. اس لیے عادت کو باقی رکھنے کے لیے مصلی بچھا کر بیٹھ جایا کرے. اور جب نماز کی عادت زندگی کے اندر پڑ جائے گی تو اللہ رب العزت زندگی کے اندر برکتیں ڈال دیں گے. اسی طرح میری ماں اور بہنوں, روزے کا مسئلہ ہے.
कि नमाज की तो पाक होने के बाद कज़ा नहीं करनी, लेकिन रोज़े रमज़ान के रोज़े हर बहन पर फ़र्ज़ है, वो रमज़ान के रोज़े रखे। बहुत सी औरतों के बारे में मालूम होता है कि रमज़ान के रोज़े छोड़ देती हैं और बाद में कज़ा भी नहीं करती। रमज़ान के रोज़े अगर छूट जाए तो उनको बाद में कज़ा किया जाएगा, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर यह ज़िम्मेदारी डाली है, और ये ज़िम्मेदारी है कि रमज़ान के रोज़े अगर किसी उज़्र की वजह से छूट रहे हैं तो उनको बाद में पूरा किया जाएगा। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल दिया है तो माल की ज़कात निकालें, और अगर माल दिया है तो हज करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरतों को इन चीज़ों का हुक्म दिया है। उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर कामयाबी है। इन चीज़ों का यकीन अपने दिलों के अंदर बिठाएं, इन चीज़ों का यकीन अपने दिलों के अंदर पैदा करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लेकर आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तरीक़ा लेकर आए, अगर एक बंदी एक औरत कामयाब होना चाहती है तो उसको आपके तरीक़ों को फॉलो करना पड़ेगा, आपके तरीक़ों को जानना पड़ेगा, और जान कर उन तरीक़ों को अपनी ज़िंदगी के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। क्योंकि कामयाबी का रास्ता ये है, कामयाबी का तरीक़ा ये है। आपने मोबाइल देखा होगा, उसके अंदर पैटर्न लॉक लगाया जाता है, तो जो पैटर्न लगाया है उसी से वो मोबाइल खुलेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारने का जो पैटर्न दिया है उसी तरीक़े पर चलकर मर्द भी औरत भी कामयाब हो सकते हैं। अगर उस तरीक़े के अलावा ज़िंदगी गुजारने की कोशिश की जाएगी तो जिस तरह मोबाइल में रॉन्ग पैटर्न लिखा हुआ जाता है, क़यामत के दिन भी ये बता दिया जाएगा कि आपका तरीक़ा, आपका रास्ता, आपका ट्रैक, आपका पैटर्न गलत था, आप गलत तरीक़े पर चल कर आए हैं, लिहाजा आप यहाँ नाकाम हैं। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मोहब्बत करें। दुनिया के अंदर मर्द और औरत एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे ज़्यादा इंसान को औरत को मुझसे मोहब्बत होनी चाहिए, क्योंकि मैं वो हस्ती हूँ कि किसी का दीन जो है कामिल व मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक कि वो मुझसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत न करने वाला बन जाए। इसलिए मेरी माँ और बहनों, आपसे गुजारिश है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर अपनी ज़िंदगी गुजारें, आपके तरीक़ों को जानने की कोशिश करें, आपकी सीरत का मुताला करें, आपकी सीरत को समझने की कोशिश करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को क्या ज़िंदगी दी है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीह फ़ातिमा बताई कि ये तुम्हारे लिए ग़ुलाम से ज़्यादा बेहतर हैं, तो हज़रत फ़ातिमा ने फरमाया कि मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राज़ी हूँ। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए जो तजवीज़ पेश कर दें, जो तरीक़ा पेश कर दें, मैं उस तरीक़े से राज़ी हूँ। अगरचे मेरे कपड़े मैले रहते हैं और मुझे ग़ुलाम नहीं मिला तो कोई बात नहीं, अगरचे मेरे सीने पर मश्क की रस्सियों के निशान पड़ गए, मुझको ग़ुलाम नहीं मिला तो भी कोई बात नहीं, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे आका ने, मेरे अब्बा ने मुझको जो तरीक़ा बता दिया कि बेटी रात को 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर पढ़ के सोया करो, तो मैं इस तरीक़े से राज़ी हूँ, मुझे ग़ुलाम की कोई ज़रूरत नहीं। सहाबियात अपने बाप से, अपने भाई से, अपने बेटे से, अपने दीगर रिश्तेदारों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मोहब्बत करती थी, कि उनको सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह के रसूल से है।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर अमल करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत की हिदायत के लिए जो तरीक़ा लेकर आए हैं उन तरीक़े पर चलना, ये जो है हर एक मर्द और औरत की जिम्मेदारी है। इसलिए मेरी माँ और बहनों, आप सबसे गुजारिश है कि हमारे ऊपर पहली जिम्मेदारी अल्लाह उसके रसूल की है, यानी कोई बात अल्लाह उसके रसूल के तरीक़े के ख़िलाफ़ है, चाहे हमारे बाप की हो, चाहे हमारे शोहर की हो, चाहे हमारे खावन की हो, चाहे हमारे भाई की हो, चाहे हमारे बेटे की हो, मैं नहीं मान सकती, मुझ पर पहला हक अल्लाह उसके रसूल का है। ये हर औरत की जिम्मेदारी है। दूसरी जो बुनियादी जिम्मेदारी है औरत पर, वो है शोहर की जिम्मेदारी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई औरत का खावंद अगर उससे नाराज होकर रात अलहदा बिस्तर पर गुजारता है तो तमाम फरिश्ते उस पर, उस औरत पर लानत करते रहते हैं। यानी औरत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैं किसी को किसी के सामने सजदा करने का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि वो शोहर के सामने सजदा करते, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरत के मिजाज में नाशुक्री, औरत के मिजाज में नाशुक्री ज़्यादा होती है। औरत जो है बात बात में ताने देती है, औरत बात बात में उल्टे सीधे अल्फाज कहती है। इसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोहर का मकाम बयान फरमाया, औरत ऐसी होती है कि ज़िंदगी भर शोहर उसको मोहब्बत दे, प्यार दे, उसकी तकलीफ़ों को दूर करने की कोशिश में लगा रहे, अगर वो कोई ये नागवारी देख लेती है तो फौरन कह देती है कि मैंने इस घर में कभी खैर नहीं देखी। ये औरत का मिजाज है, ये औरत का मिजाज है। मेरी माँ और बहनों, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के ऊपर शोहर की जिम्मेदारी डाली है कि औरत जो है वो अपने शोहर की फरमाबरदारी करे, उसकी अताअत के साथ, उसकी खुशनुदी के साथ, उसको राजी करने के साथ ज़िंदगी गुजारे, कि अपने अपने मर्द का औरत हमेशा ख्याल रखे कि किसी बात में ये मुझसे नाराज़ ना हो जाए, किसी बात में ये मुझसे खफा ना हो जाए। अगर मर्द किसी वक्त नाराज़ हो जाए और दो चार बात कहने लगे तो औरत की ज़िम्मेदारी ये है कि वो खामोशी के साथ सर झुकाकर सुन ले, ये नहीं कहने लगे कि आप भी तो ऐसे हैं, आप भी तो वैसे हैं, आप भी तो ये भी करते हैं, आप भी तो वो भी करते हैं। इससे माशरा और ख़राब होगा, इससे घर के अंदर जो और ख़राबी आएगी, बल्कि बेहतरीन घर वो है जिसके अंदर औरत सब्र करने वाली है। अगर वो सब्र के साथ, शुक्र के साथ घर में चलेगी तो घर जो है जन्नत का नमूना बन जाएगा। और औरत ने जहाँ नासब्री और नाशुक्री का मुजाहरा किया तो मेरी माँ और बहनों, घर जो है बर्बाद हो जाएगा और उसकी बर्बादी से, उसके घर की बर्बादी से कोई उसको बचा नहीं सकता। शोहर के साथ जो उसकी बातें होती हैं, जो प्रिवाइसेस, जो पर्सनल बातें हैं, वो किसी और से शेयर ना करे, जाके किसी और को ना बताए कि मेरा खावन तो ये है, मेरा खावन तो यूं है, चुनी है, चुना है, फला काम करता है, फला बातें, क्योंकि एक हमराज हैं। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, तुम उसके लिए लिबास हो, वो तुम्हारे लिए लिबास है। आपस की बातों को, आपस के राज को किसी के सामने बयान करना, किसी के सामने, अपनी माँ के सामने भी ना बोले, अपनी माँ के सामने भी ना बोले, बच्चे तो बहुत दूर की बात है, बेटी तो बहुत दूर की बात है, अपनी माँ को भी ना बताए कि मेरे शौहर ने मुझको ये बात बताई है, क्योंकि लिबास है। कुरान ने जो है तालीम दी है, हुन्ना लिबासुल लकुम, जिस तरह लिबास जो है आदमी के बदन से चिपका रहता है, जिस तरह औरत के बदन से लिबास चिपका रहता है, इस तरह जो है वो जो है मर्द की जो है बातों को, मर्द के राज को, मर्द अगर कोई बुराई भी देखे ना तो उसको दूसरे के सामने जाकर बयान ना करे कि मेरे मर्द में ये बुराई है, क्या होगा, तुम्हारी बेइज्जती होगी।
अपने मर्द की बुराई को, अपने मर्द की परेशानी को, अपने मर्द के राज को, एक हमसफर हो आप उसकी, आप जो है वो अपनी बातों को आपसे शेयर करना, आपसे कहना, आपको बताना, आपको समझाना, इन चीज़ों में वो अपने जहन के बोझ को हल्का करता है। वो आकर बताते हैं अपनी परेशानियों को, आप जाकर किसी और को बताओगी तो उसका क्या एतमाद आप पर रहेगा। हर खदीजा रदी अल्लाह अन्हा की वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना सुकून मिला करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, वही नाजिल हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर फरमाया कि ऐसा लग रहा है मेरी जान निकल जाएगी। हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी। औरत का काम यह है कि शोहर को तसल्ली दे। क्या तसल्ली दी? नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ज़ाया नहीं करेंगे, आपके अंदर तो बहुत अच्छी अच्छी सिफात हैं, आप गरीबों के काम आते हैं, आप मिस्कीनों के काम आते हैं, आप भूखों को खाना खिलाते हैं, आप कमज़ोरों की मदद करते हैं, वल्लाह अल्लाह आपको ज़ाया नहीं करेंगे। यह औरत का काम है कि अपने शौहर को तसल्ली दे। अगर औरत इस तरह का मुजाहिरा करेगी तो शौहर की ज़ात बनेगी, शौहर जो है माली एतबार से भी ताउन आगे बढ़ेगा, और शौहर जो है जिस्मानी एतबार से भी आगे बढ़ेगा, शौहर का जहन भी बनेगा, और शौहर जो है अपनी औरत के एतबार से, अपनी औरत के मशवरे से चलने वाला बनेगा। औरत अच्छे मशवरे दे अपने शौहर को, औरत अपने शौहर को आगे बढ़ाने की फ़िक्र करे, ये नहीं कि हर वक्त टांग टांग करे कि आप करते ही क्या हैं, आपसे होता ही क्या है, देखो फला फला तो ये कर रहे हैं, आप तो कुछ भी नहीं करते, देखे हमारे कपड़े भी खराब हैं, फला की औरत को देखें वो कितने अच्छे कपड़े पहनती है। मैं ये सच बता रहा हूं कि हर शौहर इस बात की कोशिश करता है कि मेरी बीवी अच्छे से अच्छा खाए, मेरी बीवी अच्छे से अच्छा पहने, वो अच्छे से अच्छा लाकर दे रहा है। आप जब दूसरे की बीवी का हवाला देकर उसको ये कहेंगी कि फला की बीवी तो इतना अच्छा पहन रही है और मैं इतना खराब पहन रखी है, उसके दिल में चोट लगेगी, उसके दिल में तकलीफ होगी, आइंदा जो है आपको जो है अच्छे से अच्छा पहनाने की कोशिश करना छोड़ देगा। इसलिए मेरी माँ और बहनों, अपने शौहर का ख्याल रखें। अगर वो कम भी ला कर दें, एक वक्त भूखी रह जाए, लेकिन उसको जो है सहारा दें, उसका सहारा बने कि भाई जो है तुम जो भी करते हो ठीक है, मैं तुम उसको जैसा भी पहनाते हो मेरे लिए सबसे अच्छा है, तुम मुझे जैसा भी खिलाते हो मेरे लिए सबसे अच्छा है, मुझे ज़रूरत नहीं मैं दूसरों के कपड़े देखूँ, दूसरों का खाना देखूँ, मेरे घर में जैसा है मैं खुश हूँ। इससे मेरी बहनों, मेरी माओ, माशरा बनेगा, इससे जो है शोहर का एतमाद बनेगा। ये है इस्लाम की तालीम कि अपने शोहर को किस तरह एक औरत रखे। फिर जिम्मेदारी आती है, तीसरी जिम्मेदारी बच्चों की जिम्मेदारी कि अब जो है बच्चे पैदा हो गए, अब बच्चे पैदा हो गए तो मैं बताऊं आपको, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितना अच्छा जो है कितने अच्छे अल्फाज में वालिदैन के हुकूक को कुरान के अंदर बयान फरमाया, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا। कि बच्चों को कोई इसका पता ही नहीं होता कि मुझ पर मेरे वालिदैन की क्या जिम्मेदारी है, वो सिर्फ ये समझते हैं क्योंकि माँ ने बच्चों की तरबियत नहीं करी, पहली दरसगाह माँ का गोद, पहली तरसगा माँ का गोद, माँ को कोई पता ही ना था, उससे सर का आंचल नहीं संभाला जाता, बच्चों की क्या खाक तालीम होगी। जिस औरत से सर का आंचल नहीं संभाला जाता, अपने जिस्म को अपने लिबास को नहीं संभाला जा रहा, वो बच्चों की क्या तरबियत करेगी। पहला मदरसा माँ की गोद है, माँ बच्चे को तालीम दे, माँ बच्चे को उसका अच्छा बताए। मेरा बच्चा तो अभी बच्चा है, बाद में समझ जाएगा। जो बचपन में जो बातें जहन में आ जाती हैं वो बचपन तक महफूज रहती हैं। जो बातें आज माँ ने सिखा दी, आप अगर उसको किसी चीज़ से, बच्चे को किसी चीज़ से चार बार डरा देंगी, दो बार मना कर देंगी, तीसरी और चौथी बार बच्चा उस जगह नहीं जाएगा क्योंकि उसे पता है मेरी माँ ने मुझको वहाँ जाने से मना कर दिया, वहाँ कोई ख़राब चीज़ है, वो दूर से खड़ा होकर देख लेगा लेकिन करीब नहीं जाएगा।
आजकल की माँ बच्चे का ख्याल ही नहीं रखती। बच्चा जो है रास्तों में घूम रहा है, नंगे पैर है, नंगे सर है, ना कोई मुंह धुलाने वाला, ना कोई कंघा करने वाला, ना कोई शफ़क़त से उनकी नाक पोंछने वाला, ना कोई उनसे पूछने वाला कि बेटा तुम्हारा नाम क्या है, ज़िंदगी दिन भर गुजार के कहाँ आ रहे हो। कोई बालू से खेल रहा है, कोई सीमेंट से खेल रहा है, कोई कचड़े में खेल रहा है, कोई नाले में खेल रहा है, माँ को कोई परवाह ही नहीं है। अपने बच्चों की तरबियत करें कि मेरा बच्चा कहाँ आ रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, किससे मिल रहा है, किसके साथ उठना बैठना है, कहाँ रहना सहना है, कहाँ खाना पीना है, हर चीज़ की तरबियत करें। बच्चों का ख्याल रखें कि मेरा बच्चा कैसी ज़िंदगी गुजार रहा है, उसके खाने का ख्याल रखें, उसके पहनने का ख्याल रखें, उसको नहलाने का ख्याल रखें। ये माँ की जिम्मेदारी है। जब माँ इस तरह अपने कलेजे से अपने बच्चे को पालेगी तो बच्चे के अंदर माँ बाप की अहमियत पैदा होगी। फिर वो बड़ा होने के बाद माँ बाप को बुरा भला नहीं कहेगा, फिर वो बड़ा होने के बाद माँ बाप को गाली नहीं देगा, मुझे कारगुजारी मिलती है, मेरा कलेजा कट जाता है कि बच्चे माँ बाप को गाली दे रहे हैं, बच्चे माँ बाप को बुरा भला कह रहे हैं। वो माँ जिसने जो है अपने लख्त जिगर को अपने पेट के अंदर रखा, अपनी कोख के अंदर रखा, वो बच्चा माँ को गाली दे रहा है। ये आपकी गलती है, ये उनकी गलती नहीं है। इल्ज़ाम हम उनको देते हैं, कसूर अपना निकल आया। इल्ज़ाम हम देते हैं, अरे मौली साहब मेरा बच्चा तो मेरी बात ही नहीं मानता, कोई तावीज़ कर दीजिए, कोई दुआ बता दीजिए, कोई दम कर दीजिए, मेरा बच्चा तो बिल्कुल उसने मुझे नाक में दम कर रखा है। बच्चा तो ऐसा होना चाहिए, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन, आँखों की ठंडक होनी चाहिए कि जो है अगर माँ बाप अपने बच्चे को न देखें तो परेशान हो जाए कि मेरा बच्चा कहाँ है, 10 मिनट हो गए, आधा घंटा हो गया, मेरा बच्चा अभी तक आया नहीं, घर से गायब है, पूरे पूरे दिन गायब है और माँ बाप को कोई फिक्र नहीं है। मेरी माँ और बहनों, हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चे की तरबियत की फिक्र करें, उन बच्चों का ख्याल रखें, उलमा इकराम से मिलें, उनसे पूछें कि बच्चों की तरबियत के लिए हमें क्या करना चाहिए, उन्हें कैसे हम दीन वाले बना सकते हैं, उन्हें कैसे दीनदार बना सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा होता है उसको जो है हरीज बना देते हैं माल और दौलत का कि बेटा कमाने के लिए दुबई चला जा, लंदन चला जा, मुंबई चला जा, कलकत्ते चला जा, फ्रांस चला जा, अमरीका चला जा, UK चला जा। वो कमाने की जहनों में बात आ रही है, ये भी नहीं कहती माँ कि बेटा तू जो है अल्लाह वाला बन जा, तू हाफिज बन जा, तू आलिम बन जा, तू मुफ्ती बन जा, ताकि जो है मैं कयामत के दिन जन्नती औरत बन जाऊं, मैं कयामत के दिन ऐसी औरत बन जाऊं जिससे अल्लाह रब्बुल इज्जत कहे ये मेरी बंदी है जिसका एक बेटा हाफिज था, एक बेटा आलिम था, एक बेटा मुफ्ती था, इसकी बेटी पर्दे के साथ जिंदगी गुजारने वाली थी, आज तक इसकी बेटी का किसी ने चेहरा नहीं देखा, किसी ने बाल नहीं देखा, ये वो औरत है, इस औरत को मैं जन्नत के अंदर दाखिल करूँ। अपने बच्चों को ऐसा बनाए कि बच्चों की वजह से माँ बाप की मगफिरत हो जाए। बच्चों की हमें तरबियत करनी पड़ेगी, बच्चों की हमें तरबियत करनी पड़ेगी, बच्चों के मिजाज को समझना पड़ेगा, उनकी तरबियत करनी पड़ेगी। आज वालिदैन बच्चों को ऐसे ही छोड़ देते हैं, जहाँ चाह रहा है घूम रहा है, जहाँ चाह रहा है जा रहा है, जैसी चाह रहा है वैसी पैंट पहन रहा है, जैसे चाह रहा है वैसे बाल रख रहा है, जैसे चाह रहा है वैसा चेहरा मोरा रख रहा है, कोई उसको बोलने वाला नहीं, कोई उसको टोकने वाला नहीं, नमाज पढ़ता नहीं, जुम्मे तक छोड़ रहे हैं आजकल लोग, माँ पूछती नहीं। माँ की जिम्मेदारी है कि जुम्मे के दिन बच्चों को नहलाए धुलाए, अच्छा कपड़ा पहनाए, उनके सुरमा लगाए, उनको जो है टोपी पहनाए, गर्म पानी करके नहला धुला कर मस्जिद भेजे, चाहे बच्चा बड़ा हो चाहे छोटा हो, कि बच्चा आज जो है जुम्मे का दिन है, जाओ नमाज पढ़ कर आओ, फिर आकर खाना खाना। माँ की जिम्मेदारी है। मेरी माँ और बहनों, अपनी जिम्मेदारियों को समझो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको बहुत ऊंचा मकाम दिया है, बच्चों की जन्नत आपके कदमों के नीचे है, आपके बेटे की जन्नत आपके कदमों के नीचे है, आपकी बेटी की जन्नत आपके कदमों के नीचे है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, फरमाया कि मेरे जो है हुस्न सुलूक का सबसे ज़्यादा कौन मुस्तहिक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरी माँ। फिर पूछा फिर कौन है, फरमाया फिर तेरी माँ। फिर पूछा फिर कौन है, फरमाया फिर तेरी माँ। फिर पूछा फिर कौन है, फरमाया तेरा बाप।
तीन गुना माँ का हक ज़्यादा है। माँ जो है उसको अपने पेट में रखती है, माँ जो है हमल की तकलीफ़ों को, माँ जो है हमल की तकलीफ़ों को बर्दाश्त करती है, माँ पैदाइश की तकलीफ़ों को बर्दाश्त करती है, माँ दूध पिलाती है। बच्चे का हक सबसे ज़्यादा माँ पर है। माँ इन चीज़ों को सिखाए, माँ तरबियत करे अपने बच्चों की कि बच्चों तुम्हें जो है अल्लाह वाला बनना है, तुम्हें खाने को अल्लाह देता है, तुम्हारी कमाई तुम्हें नहीं खिला सकती, तुम्हें पहनने को अल्लाह देता है, तुम्हें खिलाता पिलाता अल्लाह है, तुम्हें सुला अल्लाह है, तुम्हें उठाता अल्लाह है, तुम्हें इज्जत देगा तो अल्लाह, तुम्हें जिल्लत देगा तो अल्लाह। माँ अपने बच्चों का जहन बनाए, जहन साजी करे। इसलिए मेरी माँ और बहनों, हमारी जिम्मेदारी है कि हम बच्चों की तरबियत करें, बच्चों की तरबियत करें, उनकी तरबियत की फिक्र करें। और चौथी जिम्मेदारी औरत पर है माशरे की जिम्मेदारी, माशरे की जिम्मेदारी कि अपने माशरे को साले माशरा बनाए, अपने माशरे को अच्छा माशरा बनाए। अच्छा माशरा कैसे बनेगा? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरत को खुदा दास सलाहियतें दी हैं। अगर मर्द खाली माशरे को बनाना चाहे तो नहीं बना सकता। मर्द चाहे कितने ही जमात में चला जाए, मुलाकातें कर ले, गश्त कर ले, जिक्र कर ले, मर्द खाली माशरे को नहीं बना सकता। औरत जिस तरह थाली एक हाथ से नहीं बच सकती, इस तरह मर्द खाली माशरे को नहीं बना सकता। औरत का अहम किरदार है माशरे को बनाने में, औरत का अहम किरदार है माशरे को बनाने में। औरत की जिम्मेदारी है कि वो माशरे को बनाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरतों को सलाहियतें दी हैं, उन सलाहियतों को सही जगह इस्तेमाल करें। मैं एक बार रेलगाड़ी में सफ़र कर रहा था, जाना हो रहा था, तो चार औरतें मुख्तलिफ मकामात की बैठी हुई थीं जो एक दूसरे को पहचानती भी नहीं थी। जब उनकी गुफ्तगू शुरू हुई तो उन्होंने तकरीबन 12-13 घंटे बैठकर गुफ्तगू करती रहीं, 12-13 घंटे बैठकर गुफ्तगू करती रहीं। कभी सास बहू की, कभी बहू सास की, कभी ईरान की, तुरान की, इधर की, उधर की। और जब सफ़र ख़त्म हो गया, आखिर में एक ही स्टेशन पर सारी उतरी तो कहने लगी, अच्छा बहन बाकी बातें बाद में करेंगे, तुम अपना फ़ोन नंबर दे दो। तो बोलने का मलका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत दिया है, बातें ख़त्म नहीं होती। दरवाजे पर खड़े होके एक एक घंटा आपस में बात कर लेती हैं, बातें ख़त्म नहीं होती। तो ये माशरा बनाने के लिए अल्लाह ने ये मिजाज दिया। जब घरों में जाएं तो अपनी बहन से पूछें, बहन तुमने नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी? बहन तुमने आज कुरान की कितनी तिलावत करी? मैंने तो आज एक ही पारे पढ़े। क्या तुमने एक पारा पढ़ा या दो पारा पढ़ा? बहन तुम रोज़ा रख रही हो कि नहीं रख रही हो? और इस साल जो तुम्हारे कितने रोज़े हो गए? बहन तुम जो है अपने बच्चों की कैसी तरबियत कर रही हो, उनको अल्लाह वाला कैसे बना रही हो? ये सारी बातें पूछे बहन से, क्योंकि ये सारे काम को औरत कर सकती है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका मिजाज दिया। घरों के अंदर जाएं, अपनी बहनों के हाल चाल पूछें, उनके कामों में उनका हाथ बटा दें, बैठ कर उनके साथ प्याज काट दें, बैठ कर लहसुन छील दें, और छिलते छिलते उनसे दीन की बात करते रहें कि भाई ऐसा हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हुक्म दिया है नमाज का, तुम नमाज पढ़ रही हो कि नहीं पढ़ रही हो? दीन की बातें करें, दुनिया की बातें नहीं कि भाई फलां की तो ये कर रही है, फलां की तो वो कर रही है, और उसकी बेटी को देखा, उसकी बहन को देखा, उसकी बीवी को देखा। ये सारी बातें ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बात करनी है दीन की, बातें करें दीन की, बातें पूछें एक दूसरे से, माशरा बनेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माशरे को बनाने के लिए उसूल बताए हैं। उसूल क्या है कि औरत की जिम्मेदारी है सबसे पहली चीज़ पर्दा करें, इससे माशरा बनेगा कि कोई गैर महरम उसकी कलाइयों को ना देखे, कोई गैर महरम उसके चेहरे को ना देखे, कोई गैर महरम उसके बालों को ना देखे। हम जब पिछले ज़माने को देखते हैं, हमारी जो बूढ़ी माँ बहन होती हैं, तो उनकी आस्तीनों पर एक चड़खनी लगी होती है, एक बटन लगा होता था कि वो आपस में आखिर में जो है चड़खनी लगा देती थी, ताकि जो है आस्तीन जो है कलाई से ऊपर ना उठे। और आज जो है हमारी बहनों ने उन आस्तीनों को ख़त्म कर दिया। पहले हम माशरा देखते थे, कोई मर्द अगर सामने आता था तो औरत जो है वो दीवार के अंदर गड़ जाती थी कि भाई मर्द आ रहा है, मुझे मेरे लिए नामहरम है, मैं इसको कैसे देख सकती हूँ? आज औरत को यही नहीं पता कि मेरा नामहरम कौन कौन है। वो कहती है, अरे मेरे चचा का तो भाई है, अरे मेरे चचा का तो भाई है, अरे मेरे देवर जी तो हैं, अरे मेरे मामू का तो भाई है, सारे नामहरम है। पता तो करे कौन कौन नामहरम है, किससे किससे मेरा पर्दा है। अल्लाह ने ये खूबसूरती, अल्लाह ने ये जमाल आपको इसलिए नहीं दिया कि आप जो है नामहरम को अपना चेहरा दिखाती फिरें।
आपको तो अल्लाह ने आपके शोहरों के लिए बनाया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको इसलिए हुस्न दिया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसलिए आपको खूबसूरत बनाया है कि आपके शोहर आपको देखें ताकि उनके कलेजे ठंडे ठंडे हों, वो आपसे मोहब्बत में ज्यादती करें और आपसे जो है वो दिल लगाने की बातें करें। यह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शोहरों को जो औरतों को इसलिए बनाया है। आजकल की औरत क्या करती हैं कि शोहरों को तो भेज दिया, कोई चंडीगढ़ चले जाओ, कोई सहारनपुर चले जाओ, कोई देवबंद चले जाओ, कोई मुंबई चले जाओ, कोई कलकत्ता चले जाओ, कोई बेंगलुरु चले जाओ, वहाँ जाकर कमा कर लेकर आओ। अब शोहर देखने वाला नहीं बचा तो किसी न किसी को तो दिखाएंगी, चाहे अपने शोहर से कहें आप यहीं रहें, मैं दो चार पैसे कम खा लूँगी, मैं एक वक्त का खाना खाऊँगी, एक वक्त भूखी रह लूँगी, लेकिन आप मेरी निगाहों के सामने रहें, आप मुझसे दूर ना जाएँ। ये होना चाहिए मिजाज, क्योंकि ज़रूरतें हैं एक दूसरे की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दूसरे से ज़रूरत बनाई है। शौहर चला गया कहीं, औरत चली गई कहीं, तो वो ज़रूरतें कैसे पूरी होंगी। इसलिए मेरी माँ और बहनों, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि माशरे को अच्छा बनाने की फ़िक्र करें, माशरे को अच्छा बनाने की फ़िक्र करें। माशरे को अच्छा बनाने के लिए दूसरा उसूल ये है कि अगर किसी में कोई बुराई देखे, किसी पड़ोसन के घर गई, आपने कोई बुराई देख ली, कोई ऐसी बात देख ली जो नागवार थी, ये नहीं कि अब उसका चर्चा करती फिरे, अरे पता है फला की, अरे पता है फला की ऐसा कर रही थी, अरे ऐसा हो रहा था, अरे ये हो रहा था, वो हो रहा था, दुनिया भर की ईरान तुरान की नहीं, बल्कि किसी में अगर कोई बुराई देखी तो उसको दबा दिया, ख़त्म कर दिया। और अगर किसी में कोई अच्छाई देखी तो ये नहीं कि जल भून गए, ये नहीं कि जल भून के कबाब बन गए कि भाई अपने शोहर का आके ताना देना शुरू कर दिया, पता है 10,000 का जोड़ा पहनी हुई थी, पता है 5,000 का जोड़ा पहनी हुई थी, तुम तो कुछ कर ही नहीं रहे। नहीं, अगर किसी में कोई अच्छाई देखी तो उसको मुबारकबाद दें कि माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खूबसूरत है, अल्लाह आपको तरक्की दे। ये माशरे को बनाने के उसूल हैं। कोई औरत बीमार हो जाए तो दूसरी औरत उसकी आदत को तशरीफ़ ले जाए, उसकी उसकी उसके पास जाए, जाकर उससे पूछे मेरी बहन तुम्हें क्या हो गया, उसके पास तसल्ली के अल्फाज कहें कि तुम जल्दी ठीक हो जाओगी, परेशान ना हो, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये माशरे को बनाने के उसूल हैं कि अगर अपने घर के अंदर शुरबा बना रही है, अपने घर के अंदर सालन बना रही है, तो थोड़ा सा सालन ले जाकर उसको भी दे दे कि आज बहन मैंने ये बनाया था, ज़रा चक्कर तो देख लो कैसा है। ये माशरे को बनाने के उसूल हैं। और हमारा उसूल क्या है कि हम एक दूसरे की टांग खींचने में लगे हुए हैं, वो ज़्यादा कैसे खा सकता है, वो अच्छा कैसे पहन सकता है, वो अच्छा कैसे तरक्की कर सकता है, हम होने चाहिए, हम आगे होने चाहिए। नहीं मेरी माँ और बहनों, कुर्बानी देने वाले बनो, दूसरे के लिए कुर्बानी दो कि जो है दूसरा अच्छा खा ले, दूसरा अच्छा पहन ले, मैं पिस जाऊँ, मैं मिट जाऊँ, मेरे बच्चे अच्छी तालीम हासिल कर ले, मेरा बच्चा अच्छी तालीम हासिल कर ले, मेरी बेटी अच्छी तालीम हासिल कर ले, इसकी कुर्बानी देने की कोशिश करें। जब हम इस तरह माशरे को बनाने की फिक्र करेंगे, जब हम इस तरह माशरे को बनाने की फिक्र करेंगे तो हमारा माशरा, हमारे माशरे के नौजवान बच्चियां, हमारे माशरे के नौजवान मर्द अच्छे बनेंगे। तो मेरी माँ और बहनों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुसूसी तौर पर ये चार जिम्मेदारी औरतों पर डाली है। पहली अल्लाह उसके रसूल की ज़िम्मेदारी है, दूसरी शोहर की ज़िम्मेदारी है, तीसरी बच्चों की ज़िम्मेदारी है, और चौथी माशरे की ज़िम्मेदारी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।